अगर ये पक्षी धरती पे ना होता तो आज बुलेट ट्रेन को बंद करना पड़ता। दरअसल ऐसा है कि स्टार्टिंग में बुलेट ट्रेन का डिज़ाइन कुछ ऐसा बनाया गया था जिससे पैसेंजर और वहाँ के आसपास के लोगों को बहुत प्रॉब्लम होने लगी थी। प्रॉब्लम यह थी कि जब भी कोई ट्रेन एंटर करती और गोली की रफ्तार से बाहर निकलती तो बहुत आवाज़ होती थी, जिससे वहाँ के आसपास के लोगों को बहुत प्रॉब्लम होने लगी। लेकिन प्रॉब्लम का सल्यूशन और कुछ नहीं, बस ये पक्षी था जिसका नाम किंगफिशर है। जब भी यह पक्षी पानी में गोता लगाता था तो नेक भी आवाज़ नहीं हुई, और फिर जापानी इंजीनियर ने इस पक्षी की चोंच को देखकर बुलेट ट्रेन की डिज़ाइन की, जिसके बाद से अब आवाज़ नहीं होती है।